दोस्तों, ये चैनल मैंने आपके लिए इसीलिए बनाया है ताकि हमारे आसपास कुछ अच्छे और यूनिक हो रहा हो तो मैं आप तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा सकूं। तो आज मैं आपको ऐसे ही इंडियन आर्टिस्ट से मिलवाने वाला हूं जो अपने आर्ट को किसी ब्रश या पेंटिंग से नहीं बल्कि सिंपल से टाइपराइटर से बनाते हैं। जी हाँ, ये अमेजिंग से गाइस सिर्फ टाइपराइटर से ऐसी पेंटिंग बना डालता है जो आप ना कभी सोच सकते हो। मिलिए ऐसे ही कुरुमूर्ति से जो कि बेंगलोर से बिलोंग करते हैं और अपने इसी यूनिक आर्ट की वजह से वो पूरी दुनिया में पेंटर और आर्टिस्ट में बहुत ज्यादा फेमस है। सो गाइज, ये आर्ट और ये आर्टिस्ट कैसा लगा और क्या आपको भी एन इंडियन प्राउड फील होता है तो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ऐसी अमेजिंग वीडियो देखने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।